इस कफ सिरप की वजह से लगभग अभी तक 15 बच्चों की जान चली गई है, जिसमें राजस्थान, तमिलनाडु और सबसे ज़्यादा जो है मध्य प्रदेश में जान गई है। इसमें सरकार ने स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जो है एक एडवाइजरी भी जारी की है, जिसमें 2 साल से कम उम्र के बच्चों को किसी भी तरीके का ये कॉम्बिनेशन कफ सिरप न दी जाए, क्योंकि अक्सर खांसी जो होती है वो बच्चों में वायरल होती है, जो कि 7 दिन में अपने आप ठीक हो जाती है। तो अगर इस तरीके का कॉम्बिनेशन का सिरप आपके घर में है तो इसको बिल्कुल भी ना पिलाएं, डॉक्टर की सलाह से ही इलाज करें। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें अपने दोस्तों में, अपनी फैमिली में, ताकि इस सिरप की वजह से किसी भी बच्चे की आगे जान ना जा सके।